कार दोस्तों, ये है मैकवेरी एक्सटी सिरप, ट्रावोलिन सल्फेट, एम्ब्रोसोल हाइड्रोक्लोराइड, गैप्सिन एंड मेथनॉन सिरप है। दोस्तों एक खांसी कितना पुराना है, ढीला खांसी, सूखा खांसी, उसमें बहुत अच्छा काम करता है। मेडिकोस कंपनी का है और इसका MRP की बात करते 119 रुपया है। 12/2/24 के बाना है, 11/2/26 में एक्सपायर करेगा और आपको किसी मेडिकल से मिल जाएगा। इसको लेने का विधि अडल्ट का जिसका उम्र 18 से ऊपर है। एक ढक्कन 3 टाइम ले सकते हैं, बच्चों को नहीं देना है। थैंक यू सो मच दोस्तों।